हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप। तो अब मैं पैडी पर आया हूँ आपके लिए सरप्राइज, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया हूँ। इसमें है जो कि मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो जल्दी से चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और फिर देखते हैं क्या है इसमें। ये देखिए फ्रेंड, realme का C30 जो कि हमने फ्लिपकार्ट से बुलाया है। एंड ये उसका व्यू है जिसको हम बहुत ही संभालते हैं। एंड फ्रेंड, अब ये realme के फ़ोन की अनबॉक्सिंग अब टाइम दे साफ क्या है टन से मारते। तो फ्रेंड, आप हम ये मोबाइल निकाल रहे हैं। तो इसमें यह है ऐसा है, ये डेट स्टोरेज सिंस फर्स्ट रेप realme की तरफ से है, realme की गाइडलाइंस। और इसमें realme की गाइडलाइंस दी है इसको एक तरफ। वो फाइनली फ्रेंड, अब हमारा फ़ोन जो कि मैं आपको आप दिखाऊंगा। तो फ्रेंड, ये है हमारा realme का C30 जो कि बहुत ही दिखने में बहुत ही अच्छा है। एंड इसके बैक में एक कैमरा जो कि 8 वॉट का कैमरा है। एंड फ्रंट में एक कैमरा है जो कि 5 मेगापिक्सल का कैमरा है। एंड जो कि साइड में है जो कि 2 बटन है, एक पावर अनलॉक की है और एक वॉल्यूम की है। एंड हमें नीचे साइड में मिलता है चार्जिंग के लिए एंड ब्लूटूथ डेटा एंड साउंड। तो फ्रेंड, ये सब मिलता है सिम टूल, जिसमें सिम डुआ सिम में है। एंड HD चार्ज भी फंसा सकते हैं। एंड फ्रेंड, अब हमें इसमें मिल चुका है 5 वॉट का चार्जर जो कि बहुत ही सही है। एंड फ्रेंड, इसमें जो कि 5000 mAh की फुली बैटरी है। एंड ये इसका जो डिस्प्ले है वो HD+ डिस्प्ले है। एंड ये चार्जर का केबल USB केबल है। तो फ्रेंड, मैं आपको यह फ़ोन चालू करके और दिखाने वाला हूँ। ये देखिए फ्रेंड, जैसे हमने ऑन किया फ़ोन तो फ़ोन बहुत अच्छी क्वालिटी दिखा रहा है। ये मैं आपको एक पिक्चर भी दिखा सकता हूँ लाइव। ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए फ्रेंड, लाइव पिक्चर दिखा रहा हूँ मैं आपको। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए राहुल के वीडियो को, ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। अरे आप लोग C30 की अनबॉक्सिंग अच्छी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए राहुल के वीडियो को।